चलो 1 2 3 गो। आप यहाँ पे चलो चलो आप यहाँ पे चलो। हाँ चलो चलो मुझे मत पकड़ो मुझे मत पकड़ो। कम ऑन चलो 1 2 3 गो। चलो चलो चलो। अरे ये बाल निकल गया। आ जाओ आगे। रुको वेट Go forward fast. पकड़ा खींचो उनको ऊपर जल्दी खींचो उनको। ओके टीम सो गंगा मैया की गुड हिप हिप गुड रेडी चले। सो फ्रंट मेरे को थोड़ा एडवेंचर करना है। ओके मैं आपको बैठा रहा हूँ इन दोनों पीछे। इस साइड बैठो बाहर बैठो आप इस साइड बैठो। हाँ आप चले मैम आप उस साइड चले। सर आप इस साइड आ जाए। अच्छा रोहित को वहाँ बैठा दिया ना। सुनो आपका इसमें इसमें ऐसे जैसे इन्होंने कर रखा है ऐसे हल्का से ऐसे में। हाँ ठीक है ओके मैम एक्सक्यूज मी लिसन। आगे देखो क्या चल रहा है भाई। ओके रेडी तो होल्ड द पैडल और टीम होल्ड द टी। ओके एल्बो स्ट्रेट रखो ऐसे सीधा। ओके गो फॉरवर्ड एक साथ ऐसे गुड। ओके चले गो फॉरवर्ड। गो टीम एक साथ लीनियर बॉडी स्टॉप। गुड पैडलिंग गुड बहुत अच्छा। ऐसे से करना सबको। ये बहुत अच्छे कर रहे हैं दोनों आगे फ्रंट वाले। आप लोग भी बहुत अच्छे कर रहे हैं। ओके थैंक यू 6 बार करिए भाई। यस तो ऑल टीम गंगा मैया की ओके ऑल बैक पैडल ऑल बैक गुड ऑल बैक स्टॉप गेट डाउन। हाँ ऊपर से होल्ड द रोप ओके होल्ड द टी। ये टी नहीं छोड़ना। कभी क्या होता है इनके आपने टी ये होता कि भी आपने ऐसे ये हाथ इसके ऊपर से हैंड। हाँ गुड ये टी इसलिए नहीं छोड़ना आप लोगों को। जैसे आप छोड़ दीजिए ये टी छोड़ा हुआ ठीक है। यहाँ से हिट करेगा वेव्स और ये इनके मुंह में लग सकता है। फिर आपके नहीं उनके जा सकते। ओके गेट बैक ओके गेट डाउन गेट बैक गुड ओके गो फॉरवर्ड गुड फॉरवर्ड स्टॉप गेट डाउन गेट बैक गुड ओके लुक हियर गुड एंजॉय look here Soul team hip गंगा मैया की गुड। फ्रंट वाले थोड़ा बाहर हो जाए। Good. Enjoy team. Woo! Okay, take a seat. यस ऐसे नहीं उल्टे में नहीं उल्टे में जैसे ये गया अभी गुड नहीं आपका यस बीबी के रक्षक मैं आया फोटो बनानी है ना मैं यस खींचो अपनी बारी को बस स्टॉप आ जाओ आप भी इधर आ जाओ घूम के आ जाओ ऐसे कोई दिक्कत नहीं अभी कोई दिक्कत नहीं ऐसे पैर फंसा दीजिए
है ना वेट आजा घबरा रही है आ जाओ ना जहाँ पानी बिल्कुल स्टेज लगा वहाँ ना आंधी ये क्या कर रहे यो तेरा पैर फंस गया हैं तेरा पैर फंस गया ना मैं ये चीज़ ना ऐसी रह पेट दिखाएगा ओके गो फॉरवर्ड स्टॉप गो फॉरवर्ड फास्ट खींचो उनको ऊपर जल्दी खींचो जल्दी खींचो जल्दी खींचो उनको पुल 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 बॉडी पुल ओके टेक इट बॉयज स्टॉप गो फॉरवर्ड फास्ट Go forward fast! Fast! Stop! Go forward fast! Come on boys! Yes! Forward fast! Forward boys! Forward! Stop! कैसा लगा अभी एक और है ये वाला बड़ा है Go forward fast Forward, ma'am. Hello, forward. Forward. Okay, stop. कैसा लगा आपको आया मजा रिलैक्स ये बहुत अच्छा रैपिड है वैसे ये वाला थ्री ब्लैंड माउस ओके गंगा मैया की Good. ऋषिकेश में राफ्टिंग करने के लिए जल्दी करना और यही करना यही गिरना अब मीन रैपिड अब आने वाले आपका स्टार्ट होने वाले मुझे कौन चढ़ाएगा उतार तो रखा ही है अरे यार अब एक इसके बाद आने वाला छोड़ना जिसे विश्वास ही नहीं आप पे चल छोड़ो भैया ये पकड़ो दूर जाओ नहीं दूर जाओ हाँ दूर जाओ मुंह बंद रखो बुला रहे बहुत बड़े आनंद सेकंड थोड़ी दूर हो बैठ जा कोई नहीं बैठ खींचो इनको आ जाओ कम बैक आगे रैपिड आ रहा है
गंगा मैया की रेडी गो फॉरवर्ड फॉरवर्ड फास्ट इस रैपिड की बात की बात नहीं अच्छे ऐसे सेम आएंगे गो फॉरवर्ड Come on. Forward, forward, forward. Hey, forward fast. Come on, forward. Woo. Okay, stop. Go forward. Okay, stop. इस रैपिड में जाना है किसी को पानी में? इसमें जाना है? जा सकते हैं। बट रस्सी पकड़ के। ये पैडल मुझे दे दो। ये वाला।
आगे जाओ, एक आगे वाला रस्सी दे दो उनको। आगे जाओ सर, आगे जाओ फ्रंट में। हाँ ऐसे जाओ, हाँ जैसे मैम जा रहे। आप भी जाओ सर, और दूर जाओ। इन्होंने बहुत अच्छा एडवेंचर कर रखा है इन्होंने, देखो आप स्विमिंग करो उधर, इधर से नीचे के लिए, क्योंकि आप उनको पकड़ सकते हैं, जंप कर सकते हैं यहीं पे। चलो 1 2 जाओ, आप जाओ यहीं से जाओ। गुड, खींचेगा कौन? आराम खींचेगा, मैं खींचूंगा, आप जाओ। जाओ पीछे जाओ, आप भी जाओ। ओके, ऐसे रस्सी पकड़ के जाओ। गुड, ऐसे बॉडी बैक करो, ऐसे बॉडी बैक, हाँ ऐसे, हाँ गुड, बॉडी बैक, गुड। इस साइड के लिए, यस। हाँ तो मेन होता है इसमें बैलेंस, तो इसमें आप इधर के लिए, इधर के लिए, इस साइड के लिए आना आपको। बॉडी इस साइड के लिए करो, ऐसे उल्टे में, हाँ ऐसे पीछे चलो, हाँ ऐसे। ये है बात। इधर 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 इधर, उनको होल्ड करो। इस साइड के लिए है, इस साइड के लिए स्विमिंग करो, उस साइड के लिए खींचो बोट को। खींचो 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 अपने साइड। बैक बैक बैक। रिलैक्स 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 रिलैक्स। नहीं होगी, एक बार देख लो, नहीं तो कोई पोजीशन करो यार। चले, ओके, ठीक है, होल्ड द लेफ्ट जगह शोल्डर, लेफ्ट का। यस चलिए। जब ऊपर आओगे ना, छोड़ देना जल्दी, है स्विमिंग करना जल्दी। 1 चलो, यस 1 2 3 1 2 3 गो। लुक लुक लुक, नीचे नीचे मत देखो, नीचे मत देखो, जंप नहीं कर पाओगे। रुको, 1 मिनट रुको, 1 मिनट रुको। सांस गड्डी कर लेने वाले। हाँ हाँ होते हैं, हाँ भी आप 1 2 3 गो। आजा पानी बाहर आ गया। चलो नेक्स्ट नेक्स्ट सर। 1 2 3 गो, 1 2 3 गो। कम ऑन बॉयज, 1 2 3 गो। चलिए मैम, कम ऑन स्टैंड अप। नीचे नहीं बैठना, नीचे। सर लुक हियर, सर इधर। चलिए 1 2 3 गो। मैं नहीं करूँगी इतने ऊंचे, मैं छोटे से करूँगी। चलो फिर नीचे चलो। चलो 1 नीचे मत देखो, नीचे मत देखो, नीचे मत देखो। कम ऑन, नीचे क्या गया? 1 नीचे मत देखो, स्ट्रेट देखो। 1 2 3 को। आओ चलो अब कम ऑन, चलो 1 2 3 गो। आप यहाँ पे चलो, चलो आप यहाँ पे चलो। हाँ चलो चलो, मुझे मत पकड़ो, मुझे मत पकड़ो। कम ऑन, चलो 1 2 3 गो। चलो चलो चलो। अरे ये बाल निकल गया। आ जाओ, आओ आगे। रुको, वेट
forward fast. Forward fast, forward fast, forward fast. Stop. Go forward fast. बाकी लोग फॉरवर्ड करो, जल्दी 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 जल्दी, रैम फॉरवर्ड, स्टॉप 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 स्टॉप, जल्दी लो उनको ऊपर। अरे स्टॉप स्टॉप स्टॉप, तीसरी बार हैट्रिक पूरा, तीसरी बार हैट्रिक पूरा। रिकॉर्ड हुआ है यार, मैंने 3 डुबकी लगवा दी। देखो इन्होंने क्लिप जम नहीं किया, ये जम हो गया। चले चल बैठे, चले गो फॉरवर्ड। चलो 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 फॉरवर्ड पास। ये सही के उन्होंने 3 बार रस्सी नहीं छोड़े उन्होंने। पैडल और रस्सी 3 बार। सही बात है। स्टॉप, हाँ स्टॉप स्टॉप। ये हमारा फिनिशिंग पॉइंट। नहीं यहाँ पे नहीं, आप नहीं। चले गो फॉरवर्ड। चले फॉरवर्ड फॉरवर्ड फॉरवर्ड। चले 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 गो फॉरवर्ड फॉरवर्ड फॉरवर्ड। स्टॉप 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 स्टॉप। मैम आगे मत आओ, हेलो एक्सक्यूज मी। यहाँ डीप है, जिधर पत्थर है ना, पत्थर के ऊपर यहाँ पे भी है, आप सीधा अंदर जाओगे, बाहर आओगे। ओके सो थैंक यू, गुड पैडलिंग टीम, थैंक यू सो मच, वेरी नाइस, गुड गुड टीम। ओके सो ऑल टीम बोलो गंगा मैया की जय, गुड जॉब। चलिए ओके। तो राफ्टिंग करके हम लोग आ चुके हैं और ऐसे काले पीले नीले हरे नीले हो चुके हैं। और आज प्रशांत 3 बार फर्स्ट बहुत हेकड़ी हाँ करा था कि मैंने 6 बार किया हुआ। जब शुरू किया तब, मिड में भी, और जब खत्म होने वाला था तब भी। और तीसरी बार तो सबका यही था, फिर गिर गए। क्योंकि तीसरी बार किसी को उम्मीद नहीं था कि फिर से गिर सकते हैं। और यही आदमी गिरा है। और सबसे सोचने वाली बात है कि एक ही इंसान बार बार गिरा। जिनका मैं ये सिर्फ सारा जोर एक गलत फंस गया मैं। आप कुछ कहना चाहोगे? नहीं वो मैं हाँ प्रशांत के बारे में। तीसरे वाले पे तो बहुत हंसी आई थी मुझे। तीसरे वाले पे तो मुझे पता हो गया। फिर से वो क्या रहा है यार, फिर से गिर गए मेरे। सच में गलती कर दी गाइस, तो हम लोग राफ्टिंग करके आ गए हैं, नहा धो करके हम लोग तैयार हो चुके हैं। एंड अब हम लोग जो है करेंगे कुछ
ब्रेकफास्ट एंड एक बार यहाँ का लोकेशन आप देखो कितना ऑसम है। अच्छा, आप लोग का एक्सपीरियंस कैसा रहा राफ्टिंग का? मेरा तो फर्स्ट एक्सपीरियंस था, बेस्ट रहा। बेस्ट था ना? गोल बहुत अच्छा था, बट थोड़ा सा डर था हाँ। आपने तो क्लिफ जंपिंग भी करी है? शुरू में इतना मैं डरी हुई थी, बट मैंने फुल एंजॉय किया, कोई मौका छोड़ा नहीं एंजॉय करने का। हाँ एग्जैक्टली, मस्त। आपने क्लिफ जंपिंग भी करी है उतने ऊपर से? हाँ, वो तो मुझे बिल्कुल भरोसा नहीं था मैं कर लूंगी वहाँ से जंप। पहले आप देखिएगा इस कितना ऑसम व्यू है यहाँ का, सामने गंगा रिवर, और यहाँ से हम लोग जस्ट अपने रिजॉर्ट से निकलेंगे, देन यहाँ से हम लोग देन क्रॉस करके जा सकते हैं। क्रॉस करके तो नहीं जा सकते, बट हाँ ऑल्दो हम लोग वहाँ पे जा सकते हैं। इट्स सो ऑसम। उत्तराखंड सच में बहुत ही सुंदर है। तो हमारा इवनिंग स्नैक्स आ चुका है, पनीर पकोड़े एंड मिक्स वेज पकोड़े। बोल दीजिए ले जाए। आप भी तब तक तो बैठे, शुरू तो करो, चेयर्स तो करो सारे। नहीं, मैं तो खड़े खड़े खा लूंगी। कैसा है? तो ये हमारे ट्रेनर भैया हैं और ये प्रशांत की फिर से खिल्ली उड़ा रहे हैं। ये आज कितने बार गिरे भैया? 3 बार। और ट्रेनर आदमी कह रहा है कि मैं इतने साल से, एक ही बंदा 3 बार और वो भी अलग अलग पोजीशंस में से। सारी पोजीशन चेक कर ली। पहले वेलकम रैपिड और एंड रैपिड में गुड बाय रैपिडो। और मेरा पहली बार था, पर भैया को गिरते देख के हौसला हो गया, इससे अच्छा तो मैं ही कर रही हूँ। सही है भैया।